हेलो, हाँ जी, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਾਰੇ? ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਬਣਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਫ੍ਰੀ ਹੈਂਡ ਟਾਈਪ ਹੀ ਇਹ ਐਕਚੁਅਲੀ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਫ੍ਰੀ ਹੈਂਡ ਡਰਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫ੍ਰੀ ਹੈਂਡ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਟਰੇਸ ਬਣਾ ਕੇ ਟਰੇਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਟਰੇਸ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ। ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਪੈਨਸਿਲ ਨਾਲ ਫ੍ਰੀ ਹੈਂਡ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਫ੍ਰੀ ਹੈਂਡ ਹੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਦੇਖੋ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਕਮਰ 'ਤੇ ਬਣਿਆ ਫਲਾਵਰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਦੋ ਉਰੇ ਬਣੇ ਆ। ਇਹ ਮੈਂ ਪੈਨਸਿਲ ਨਾਲ ਡਰਾ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਪੇਂਟ ਕਰਨਾ। ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਟਰ ਇਫੈਕਟ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਹੈਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵਾਈਟ ਅਤੇ ਟਰਕਿਸ਼ ਬਲੂ ਹੈ, ਟਰਕਿਸ਼ ਬਲੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਡਾਰਕ ਗ੍ਰੀਨ ਐਡ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ। ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਰਾਊਂਡ ਹੈ, ਰਾਊਂਡ ਬ੍ਰੱਸ਼ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਰਾਊਂਡ 12 ਨੰਬਰ 11 ਨੰਬਰ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹ ਕਲਰਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਪਾਣੀ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਵਾਟਰ ਇਫੈਕਟ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਬੇਸ ਲਗਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਉਹ ਫੈਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਦੇਖੋ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਵਾਈਟ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਲਰ ਲਗਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਮੈਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਾਤਰਾ ਵਿੱਚ ਕਲਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਗਿੱਲਾ ਗਿੱਲਾ ਜਿਹਾ ਹੋਊਗਾ ਨਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਦੂਸਰਾ ਸ਼ੇਡ ਆ ਜਿਹੜਾ ਫੈਲਣ ਵਾਲੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ 'ਚ ਆਊਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੈਲ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਬ੍ਰੱਸ਼ ਨਾਲ ਵੀ ਸੈੱਟ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮਿਕਸਿੰਗ ਟਾਈਪ ਹੈ, ਪਰ ਮਿਕਸਿੰਗ 'ਚ ਵਾਲਾ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਮਿਕਸ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਮਿਕਸ ਕਰਨਾ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬਸ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੇ ਇਹ ਕੋਟਨ ਦਾ ਸਟੱਫ ਹੈਗਾ, ਰਾਮਟੈਕਸ ਕੋਟਨ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਫੈਲ ਰਿਹਾ ਨਾ ਇੱਥੋਂ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਮਤਲਬ ਜਦੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਿੱਲਾ ਹੈਗਾ ਇਹ, ਉਦੋਂ ਹੀ ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਫੈਕਟ ਜਿਹਾ ਦਊਗਾ। ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਹਨੂੰ ਹੋਰ ਬ੍ਰੱਸ਼ ਨਾਲ ਫੈਲਾਉਣਾ ਹੈਗਾ। ਫਿਰ ਵਾਈਟ ਨਾਲ ਵੀ, ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹਨੂੰ ਵਾਈਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਵਰ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਤਾਂ ਦੁਬਾਰੇ ਵਾਈਟ ਲੈ ਕੇ ਉੱਥੇ ਫਿਲ ਕਰ ਦਿਉ, ਠੀਕ ਹੈ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਵੇਂ ਕਲਰ ਨੂੰ ਪਤਲਾ ਕੀਤਾ ਨਾ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਲਰ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਾਤਰਾ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਰੱਖਣਾ ਹੈਗੀ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਗਿੱਲੀ ਗਿੱਲਾ ਜਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਵਾਲਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਮੀਡੀਅਮ ਸਾਈਜ਼ ਜੇ ਨਾਲ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹਲਕਾ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਸਾਈਡਾਂ ਤੋਂ ਬ੍ਰੱਸ਼ ਨਾਲ ਫੈਲਾਉਣਾ, ਫਿਰ ਵਾਈਟ ਕਲਰ ਲਗਾ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਵਾਈਟ ਨੂੰ ਵਿੱਚ ਐਡ ਕਰਨਾ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਵਾਈਟ ਘੱਟ ਗਿਆ। ਓਕੇ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇੱਥੋਂ ਸਪੇਸ ਜੀ ਰੱਖਾਂਗੇ ਇਹਨਾਂ ਬੱਤੀਆਂ ਦੀ। ਨਾਲ ਵੀ ਅਟੈਚ ਹੋ ਜੂਗਾ, ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਸਪੇਸ ਰੱਖ
रहिंदी भी इदा भी ठीक है, नहीं भी रहिंदी कोई चक्कर नहीं। आप ब्लैक आउटलाइनिंग नाल इहदी फिर फिनिशिंग देवांगे, हल्का हल्का टच जा देवांगे। जिवें थोड़े जे टच में नीचों लगाते, थोड़े थोड़े इतों उपरों, फिर ब्रश पूंझ के फिर इनू हल्का हल्का फैलाउण की कोशिश करनी है। फिर वाइट लैके इहदे विच ऐड करना, ठीक है, फिर इफेक्ट यह वधिया आऊगा। ओके, नीचे है ये दो पत्तियां, सौदा कर दें पर सारा पता पता नहीं मिनटा के बाद। इतों थोड़े डार्क टच देने हैं, ये थोड़े ड्राई ड्राई जी देने आप, ठीक है, ये मिक्स नहीं करना। ठीक है, इस तरह बनाना है फ्लावर। हाँ जी, हुण आपां इहदे ना छोटे छोटे फ्लावर बनाए हुए आ उह बनाने हैगे। इहदे च मैं लाइट पर्पल ते वाइन शेड लिया हैगा, ठीक है। पहला मैं लाइट पर्पल दा इत्ते बेस लगाना हैगा, इस तरह उही ब्रश है मेरे कोले राउंड। ये जिहड़ा बटरी इफेक्ट आंदा ना, ये राउंड ब्रश नाल ही आंदा हैगा। उह मैं करता फ्लैट ब्रश नाल भी लैनी हाँ, पर इहदे नाल थोड़ा ईजी हुंदा राउंड वाले नाल, क्योंकि इहदे विच कलर्स ज़्यादा आ जांदा है। फ्लैट ब्रश च नहीं इन्ना ज़्यादा चकदा फ्लैट ब्रश कलर, यह राउंड ब्रश ज़्यादा चकदा हैगा। एवें फिर डार्क जिहड़ा वाइन कलर है उहदे नाल एवें टचिंग देनी है इहनूं, सेंटर पॉइंट ते आउटलाइनिंग, ठीक है। ये थोड़ा थोड़ा अंदरों एवें ठीक है, बस एवें ही करने सारे फ्लावर। ये एक होर बना लैने इन्हां विच में मैं पानी ज़्यादा पाया होया कलर्स, आम जिवें आम मैं करती हुंनी हैगी पेंटिंग, दूसरे है ना फ्लावर फ्री हैंड वाले उन्हां विच थोड़ा पानी घट हुंदा, इन्हां विच थोड़ा ज़्यादा है, क्योंकि थोड़ा जिहा फैलाउण वाला काम करना ना इहदे विच। आ देखो इहदे च इफेक्ट आ रहा ना, ये फैलन वाला, ठीक है, ये चीज़ शो करनी है। ये ता ही आऊगी जे आप गिला गिला जा रख के दे विच टच मारांगे। टुटी टुटी जी एवें जे हाँ टुटे जे टच मारने टुटे जे टच मारने प्रॉपर नहीं, आप लाइन जी लेके जानी, ठीक है।
हाँ जी हूँ आप पत्तियां वगैरह बनानियां दिया ते मैं ले लिया सैप ग्रीन ते वाइट विच सैप ग्रीन पा के इनू लाइट जा ठीक है ते उही ब्रश है सेम ठीक है एहो जे डिजाइनां विच इक ब्रश नाल ही सारा काम चल जांदा है ठीक है। हुण इन्हां दोनों नू भी जिवें थोड़ा जिहा आ लै लिया थोड़ा जिहा आ लै लिया ठीक है फिर मैं इदां इहदी पत्ती बना रही हाँ ठीक है भी जिवें जे लाइट है थोड़ा जिहा मैं मतलब ना बाला लाइट रखना ते आपां ना बाला डार्क रखना हैगा इस चीज़ नू पत्तियां नू ठीक है ए ए शेड जिहा रखना हैगा वैसे ये जे डिजाइन करन च ना इक्को ही ब्रश जिहा यूज हुंदा ते मज़ा बड़ा आउंदा गा भी बाले ब्रशेस की लोड़ नहीं पैंदी इहदे विच ते हुण जिहड़े मैं फ्लैट ब्रश नाल यूज करदी हाँ इन्ने सारे ब्रशां दे ढेर लगे पे आ पुछो ही ना उस विच उन्हां डिजाइनां विच बाला थोड़ा जिहा इह तां कम खराब सी चलो पर करना ही पैना है ना फिर ये आप लाइनस लगा डार्क डायरेक्ट ग्रीन डार्क वाला कलर लैके ठीक है गोल गोल जी पत्तियां बनानियां ने फिर डायरेक्ट डार्क करना है तो ठीक है इस तरह कुछ ही मार देनी है ओके बस अपनी पत्तियां कंप्लीट है। हाँ जी आप पत्तियां बनाने तो बाद बिल्कुल हल्की हल्की मैं ये फ्लावर ते ना ब्लैक आउटलाइनिंग की है इसकी लोड़ है नहीं सी वैसे जरूरत नहीं हैगी जे नहीं भी करनी तो भी कोई चक्कर नहीं गा ठीक है ते इस तो बाद मैं 3D है फैविक्रिल 3D आउटलाइनर ये वाइट है ठीक है इत्थे वाइट लिखा होएगा
इत्थे आ वाली जगह ते वाइट, ठीक है, प्योर वाइट हैगी। ते इहदे नाल मैं आ वाली चीज़ डॉट्स जे लगाते, देखो मोतियां दी तरह लग रहे हैं ना ये छोटे छोटे मोती, जिहड़ा मतलब असली डिज़ाइन है सूट ते होया विया, जिहड़ा वी जिहनूं देख के कॉपी कीता हैगा उहदे विच ना उन्होंने मोतियां नूं परोया होया हैगा। आपां नूं लोड़ ही नहीं गी आ चीज़ लगा के भी आ उही इफेक्ट आ रहा बिल्कुल, ठीक है। देखो ओके, इस दे नाल दे मैं दो सूट किते, एक पिंक ते एक फिरोजी, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, वधिया लग्या तां शेयर करियो, लाइक करियो, प्लीज़ मेरे चैनल नूं वध तों वध सबसक्राइब करो। ओके फ्रेंड्स, बाय, थैंक यू।